हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे खेल के मैदानों में आपने खिलाड़ियों और तमाशाइयों को तो बैठे हुए हमेशा देखा ही है, लेकिन कभी आपने ऐसे मैदान के बारे में सुना है जहाँ से दौरान मैच ट्रेन गुजरती है? जी हाँ, एक ऐसा मैदान आपने कभी देखा है जहाँ पे मैच के दौरान ही ट्रेन गुजरती है? नहीं सुना है आपने? आज हम आपको बताते हैं। जी हाँ, स्लोवाकिया में एक ऐसा फुटबॉल स्टेडियम है जहाँ से ट्रेन भी गुजरती है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्लोवाकिया के एक छोटे से कस्बे सिरने बालोग के फुटबॉल क्लब टीजे ताट्रान का स्टेडियम इसलिए मुनफरिद है क्योंकि यहाँ एक पटरी मौजूद है जिस पर इसे स्टीम इंजन वाली ट्रेन गुजरती है। सिरने बालोग तकरीबन 5100 अफराद पर मुश्तमिल स्लोवाकिया का एक छोटा सा कस्बा है जहाँ इस मुनफरिद स्टेडियम की वजह से सियाह काफ़ी बड़े तादाद में आते हैं। 2015 में, यानी कि गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक, स्लोवाकिया कंट्री है कि छोटे कस्बे सिरनी बालोग फुटबॉल क्लब टीजे ताट्रन का एक स्टेडियम इसलिए मशहूर हैं क्योंकि लोग वहाँ काफ़ी इंजॉय करते हैं। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्लोवाकिया कंट्री है जिससे छोटे कस्बे सिरने बालोग के फुटबॉल क्लब, वहाँ पे एक सिरने बालोग एक कस्बा है जहाँ एक स्टीम इंजन वाली ट्रेन गुजरती है। सिरनी बालोग तकरीबन 5100 अफराद पर मुश्तमिल है, यानी इसकी तादाद 5100 अफराद है। स्लोवाकिया का एक छोटा सा कस्बा है, स्लोवाकिया कंट्री है उसका एक छोटा सा कस्बा है जहाँ से इस मुनफरिद स्टेडियम से सियाह काफ़ी बड़ी तादाद में आते हैं क्योंकि एक हैरत अंगेज़ किस्म की स्टेडियम है जहाँ से एक ट्रेन गुजरती है, मैच के दौरान ही ट्रेन गुजरती है। 2015 में इस स्टेडियम की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई जिसमें फुटबॉल मैच के दौरान ट्रेन मैदान में एक जानिब से दाखिल होते और दूसरे तरफ से बाहर जाते हुए देखा गया, जिसके बाद इसके रौनक में मज़ीद इजाफा हुआ। यानी 2015 में इस स्टेडियम की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई जिसमें ट्रेन एक साइड से इंटर होता है और दूसरे साइड से बाहर जाता है। तो उसके बाद काफ़ी लोग इसकी तरफ मुतवज्जे हो गए, इसकी तरफ जाने लगे और काफ़ी अच्छा सा व्यू आ रहा है यहाँ पे, और इसकी वीडियो हम आपको दिखाते हैं। TJ Tatran Cerny Balog Stadium, Slovakia. Far from a masterpiece of modern architecture, the Cerny Balog appears at first glance to be an inconsequential little ground. Situated in the picturesque pine-clad hills of the Slovakian countryside, it is home to a tiny club called TJ Tatran Cerny Balog. However, if you choose to attend a match, you would be in for a genuinely unique surprise. That is because the Cerny Hron railway line runs directly between the pitch and the ground's main stand, and it gets better. Trains pass through the stadium even during matches. Fans are known to applaud the trains as they pass through, especially because most of them are actually steam trains from the early 20th century. This has become a regular distraction for the players, who cannot hear each other over the sound of the steam train's noisy engine. Unsurprisingly, the TJ Tatran Cerny Balog Stadium is believed to be the only sports stadium in the world with an active train track running through it. जी, तो आप लोगों ने वीडियो देखी, काफ़ी खूबसूरत मंज़र है, मुझे काफ़ी पसंद आया। ये रिपोर्ट्स के मुताबिक सिरने बालोग स्टेडियम 1980 में कायम हुआ। इस वक्त इन स्टीम इंजन वाली ट्रेनों का इस्तेमाल कम हो गया था। ये वाज़ेह नहीं कि हुकाम ने रेलवे ट्रैक के दरमियान फुटबॉल स्टेडियम क्यों बनाया, ताहम एक दहाई तक यहाँ से ट्रेन गुजरती रही। इत्तला के मुताबिक 1909 में इस रेलवे ट्रैक की मरम्मत की गई और बाद अज़ां 1992 में इसे दोबारा सियाहों के लिए खोला गया। फुटबॉल मैच के दौरान धुआं उड़ती ट्रेन को देखने का मंजर काफ़ी निराला है और यही वजह है सियाह इसे लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए इस स्टेडियम का रुख करते हैं। ख्याल किया जा रहा है कि यह दुनिया का वाहिद स्टेडियम है जहां से ट्रेन गुजरती है, यानी कि ये स्टेडियम 1980 में कायम हुआ और उस वक्त इस स्टीम इंजन वाली ट्रेन का इस्तेमाल कम हो गया। ये वाज़ेह नहीं कि हुकाम ने रेलवे ट्रैक दरमियान स्टेडियम क्यों बनाया। ये वाज़ेह मालूमात नहीं आ रही कि उन्होंने रेलवे ट्रैक के दरमियान फुटबॉल स्टेडियम क्यों बनाया, लेकिन ये एक
کافی عرصے تک ٹرین گزرنے کا راستہ تھا۔ پھر 1909 میں اس ریلوے ٹریک کی مرمت کی گئی اور بعد ازاں 1992 میں اسے دوبارہ سیاحوں کے لیے کھولا گیا، اور فٹ بال میچ کے دوران دھواں اڑتی ٹرین کو دیکھنے کا منظر کافی نرالا ہے۔ اور فٹ بال میچ جب بھی شروع ہوتا ہے تو جب ٹرین گزرتی ہے اور اس کے دھواں اڑتا ہوا نظارہ کافی لطف اندوز ہوتا ہے۔ اس وجہ سے کافی لوگ اس اسٹیڈیم کا رخ کرتے ہیں، آتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، اور یہ دنیا کا واحد اسٹیڈیم ہے جہاں سے ٹرین گزرتی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، یہ انفارمیشن پسند آئی ہے۔ یہ ایک حیرت انگیز انفارمیشن تھی، مجھے خود بہت پسند آئی، میں نے پہلی بار اسے سنا۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔